क्या आप जानते हैं ये बर्ड उड़ता ही रहता है हफ्तों तक बिना जमीन पर उतरे। और हाँ, अगर आप एनिमल लवर हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। इसका नाम है फ्रिगेट बर्ड यानी समुद्र का डाकू पक्षी। नर फ्रिगेट बर्ड प्रजनन के मौसम में अपनी ये लाल थैली को खुलाकर मादा को आकर्षित करता है। और हाँ, ये दूसरे पक्षियों से खाना छीन कर खाता है, इसलिए इसे एयर पायरेट भी कहा जाता है। अचंभों की बात तो ये है कि ये पक्षी उड़ तो सकता है लेकिन तैर नहीं सकता और जमीन पर चल भी नहीं सकता।